ये साला रेलवे स्टेशन पे मोबाइल और पैसा बहुत ज्यादा चोरी होता है। एक काम करता हूँ, साला मोबाइल और पैसा पैकेट में रख लेता हूँ। अच्छा। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर अब मैं आराम से सो जाता हूँ। से पीलीभीत पैसेंजर अपने A few moments later. खराब हो जाएगा। मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। एक सेकंड।